तो मैंने शायद थोड़े दिन पहले इसकी रील डाली थी, तभी काफ़ी छोटे थे वीडियो में, तो अब इनका आज ये अपडेट है। तो इनकी मैं ट्रेनिंग कर रहा हूँ, तो मोस्टली विद इन अ मंथ और 15-20 डेज ये रेडी हो जाएंगे फॉर फ्री फ्लाइंग। और अभी की अपडेट ये है, यू कैन सी द फेदर क्वालिटी, सन कॉर्नियर की, वेरी गुड बर्ड, काफ़ी अच्छी कंडीशन में है, काफ़ी हेल्दी बर्ड है। और फ्रंट पिक कॉर्नियर आप देख सकते हो, काफ़ी ब्राइट कलर है, और उसका रेड कलर मैं आपको दिखाता हूँ, रेड कलर भी काफ़ी अच्छा है इसको। तो ये बर्ड जल्दी रेडी हो जाएंगे फ्री फ्लाइंग के लिए, मैं आपको अपडेट देता रहूँगा। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।